सर्दियाँ शुरू हो चुकी हैं और आपके बच्चे के सीने से खड़-खड़ की आवाज़ें, नज़ला, ज़ुकाम और खाँसी के मसाइल भी शुरू हो चुके हैं और डॉक्टर के पास जाने के उसकी भारी फ़ीस देने के पैसे भी नहीं हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको 5 ऐसे आज़मूदा नुस्खे बताऊँगी, ऐसे टोटके बताऊँगी जिसको आप घर पे कर सकते हैं, आपको डॉक्टर्स के पास जाने की ज़रूरत भी नहीं है और पूरी सर्दियाँ आपके बच्चे को कभी सीने की जकड़न के मसाइल नहीं होंगे। वेलकम टू माय चैनल अपनी अम्मी की बातें, जहां मैं शेयर करती हूं अपनी अम्मी और दादी के ट्राइड एंड टेस्टेड टोटके जो कि 100% काम करते हैं, क्योंकि अम्मी की बातें कभी पुरानी नहीं होती। वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाली हूं कि किस तरह से आप घर में मौजूद चीज़ों से ही अपने बच्चे की सर्दी और ज़ुकाम का इलाज कर सकते हैं, खांसी का इलाज कर सकते हैं और आपको डॉक्टर्स के पास भी नहीं जाना पड़ेगा। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरी वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पे नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो हम वीडियो का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले माँओं को ये समझना चाहिए कि जब बच्चा साँस लेता है तो उसके सीने से खड़-खड़ की आवाज़ें आ रही हों या बच्चा रात को सोया हुआ है और उसकी नाक से खड़-खड़ की आवाज़ें आ रही हों, तो ये सर्दी लगने की निशानी होती है, ज़ुकाम जमने की निशानी होती है और इसका घर पे ही हम बहुत आसान तरीके से इलाज कर सकते हैं। तो नंबर 1 पे जो आप काम कर सकते हैं इसके इलाज के लिए वो है अजवाइन वाली पोटली। आपने क्या करना है, आपने थोड़ी-सी अजवाइन को तवे पे या फिर फ्राइंग पैन में चूल्हे पर रख कर उसको सेंकना है, उसको जलाना है और कोशिश करें कि जब आप ये काम कर रहे हों तो अपने बच्चे को गोद में ले लें ताकि उसका धुआँ जो है उसका आपका बच्चा उसको इन्हेल करे और उसके बाद जब आपने उसको जला लेना है तो उसको एक मलमल के कपड़े में डालकर एक पोटली बना लें और जब वो हल्का-सा गर्म रह जाए तो उसको अपने बच्चे की चेस्ट पे और पीछे कमर पे सिकाई करें ताकि जो उसके सीने में ज़ुकाम जम गया है, तो वो रेशा जम गया है, बलगम जम गया है, तो वो इस सेक देने से पिघल कर निकल जाए। तो अजवाइन की पोटली से सिकाई करने के बाद आप कोशिश करें कि अजवाइन की पोटली जो है, अब बच्चा सो गया है तो उसके सरहाने रख दें, क्योंकि उसका हल्का-हल्का जो स्मेल आती रहती है वो आपके बच्चे के ज़ुकाम के लिए बहुत अच्छी रहती है। और पूरी रात में जब अक्सर आधी रात को बच्चे का नाक जो है वो जम जाती है और बच्चा मुश्किल से साँस लेता है, तो इससे वो वाला मसला भी नहीं होगा, आपका बच्चे को साँस का मसला जो है बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा इंशाल्लाह। और ये तरीका आप सिर्फ़ छोटे बच्चों के साथ ही नहीं बल्कि बड़े बच्चों के साथ भी कर सकते हैं। आपके बच्चे बड़े हैं या छोटे हैं, आप उनको इसका जलाते हुए इसका धुआँ दे सकते हैं और आप उनके सीने पर इसकी पोटली की सिकाई कर सकते हैं। मेरी अम्मी कहती थी कि अजवाइन का जो धुआँ है वो बच्चों की रेशा और बलगम को जलाकर निकाल देता है, तो ये एक बहुत ही आज़मूदा नुस्ख़ा है, आप इसको ट्राई कीजिए। नंबर 2 पे जो आपने काम करना है वो अपने बच्चे को स्टीम देनी है। तो अब बड़े बच्चों को तो हम स्टीम देने के लिए हमारे पास बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन हम परेशान होते हैं कि हम अपने छोटे बच्चे को स्टीम कैसे दें? तो जब भी आप अपने बच्चे को नहलाने लगते हैं तो गर्म पानी की बाल्टी जो है वो बाथरूम में रखकर बाथरूम का दरवाज़ा बंद करके बच्चे को नहलाएँ, उससे जो भाप बनती है वो आपके बच्चे के रेशा के लिए, बलगम के लिए बहुत अच्छी है। थर्ड नंबर पे आपने क्या चीज़ करनी है, आपने सरसों और लहसुन के तेल को बच्चों को मसाज करना है और ये तेल किस तरह से बनाना है, आपने सरसों के तेल में लहसुन के 2 से 3 जवे उसको जला लेना है और वो तेल किसी बॉटल में डाल कर रख लें और जब भी नहलाने से पहले आप अपने बच्चे को हल्का-सा तेल को जो है वो गरम करना है और उसके सीने पे, उसकी कमर पे और उसके पाँव के तलवों के ऊपर आपने उसका मसाज करना है हल्का-हल्का। और ये इतना आज़मूदा टोटका है, बहुत ही कारआमद है और जब भी आप अपने बच्चे के लगाएँगे आप देखेंगे कि फ़ौरन से 1 या 2 दफ़ा में ही आपके बच्चे का रेशा जो है वो पिघल कर निकल जाएगा। नंबर 4 पे आपने अपने रूम का एनवायरनमेंट जो है वो ड्राई नहीं रहने देना, आपने उसको थोड़ा-सा नमी वाला रखना है। अगर हीटर ऑन करती हैं तो कोशिश करें कि पास में पानी का एक बर्तन रखें ताकि हवा में नमी रहे और हवा ड्राई ना हो और अगर हो सके तो इलेक्ट्रिक हीटर का इस्तेमाल करें। और नंबर 5 पे आपने अपने बच्चे को गीला नहीं रहने देना। अगर आपका बच्चा बहुत ज़्यादा दूध निकालता है और उसके कपड़े गीले हो जाते हैं तो ट्राई करें कि आप जल्दी-जल्दी से उसके कपड़े चेंज कर दें और हमेशा बच्चे को लेयर्स में कपड़े पहनाएँ और एक ही दफ़ा में एक ही मोटा सूट पहनाने की बजाय नीचे से कॉटन का कोई इनर पहना के और ऊपर से मोटे कपड़े पहनाएँ और जब बच्चा दूध निकाले तो कोशिश करें उसको बिब का यूज़ करें और उसका बिब फ़ौरन चेंज कर दें और उसकी शर्ट चेंज कर दें ताकि आपका बच्चा गीला नहीं रहे। और इन सब चीज़ों के बावजूद भी अगर आपका बच्चा साइंस शो कर रहा है, खड़-खड़ की आवाज़ें आ रही हैं, तो काइंडली उसको एक दफ़ा डॉक्टर के पास ज़रूर विज़िट करवाएँ। देखते रहिए अपनी अम्मी की बातें, क्योंकि अम्मी की बातें कभी पुरानी नहीं होती। अल्लाह हाफ़िज़।